आज हम बनाएंगे स्लाइम एक्टिवेटर और उसको टेस्ट भी करेंगे। चलो, सबसे पहले एक्टिवेटर बनाने के लिए हम थोड़ा सा सरफ डालेंगे, उसके बाद थोड़ा सा पानी डालेंगे, उसके बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमको। अब हम सैनिटाइज़र डालेंगे, आप चाहो तो कोई भी सैनिटाइज़र डाल सकते हो। सैनिटाइज़र डालने के बाद फिर से मिक्स कर लेंगे। ये रेडी है हमारा एक्टिवेटर। चलो इसको टेस्ट करते हैं। अब हमको स्केच चाहिए, इसका ऊपर वाला पार्ट हमको उतार देना है। अब हमको स्केच की ये भी इंक डालनी है। अच्छे से बाहर निकाल लिया मैंने इसको। ये देखो मैंने इंक बाहर निकाल ली है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा स्लाइम एक्टिवेटर डालेंगे। एक्टिवेटर डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ये हमारी स्लाइम रेडी है। देख सकते हो ये हमारी ऑरेंज कलर की स्लाइम। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करना। मैं तो चली इससे खेलने, बाय। और हाँ, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।